ये बैठे बिट्टू बेटा और ये बैठे सिट्टू बेटा। आज बिट्टू और सिट्टू के घर में क्या आया हुआ है? अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज बिट्टू और सिट्टू के घर में एक ट्रेन आई हुई है। अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज ये बड़ा वाला गुड्डा अपनी छोटी सी बहन को अपनी गोद में बैठाया हुआ है। आज ये छोटा वाला गुड्डा अपनी बहन के लिए दूध की बोतल लेकर आया है। अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज ये दोनों गुड्डे अपने घर के सामने क्या कर रहे हैं? अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज इनके पास में तो एक मोबाइल आया हुआ है, कितना प्यारा लग रहा है, जिससे ये बिट्टू और सिट्टू आराम से बात करते हैं। आइए इस मोबाइल को यहीं रख देते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज ये दोनों गुड्डे अपने घर के सामने बैठकर मछलियों का तमाशा देख रहे हैं, जो अपनी छोटी सी बहन को दिखा रहे हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज ये बिट्टू बेटा और सिट्टू बेटा आराम से बैठकर मछलियों का तमाशा देख रहे हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज ये बिट्टू और सिट्टू के घर में तो एक बहुत बढ़िया ट्रेन आई हुई है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। ये तो बहुत अच्छी ट्रेन है, जिसमें ये बिट्टू बेटा अपनी छोटी सी बहन को घुमाएगा और ये सिट्टू बेटा भी अपनी छोटी सी बहन को घुमाएगा। आज इसके पास में तो एक मोबाइल आया हुआ है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और ये आज बिट्टू और सिट्टू आराम से बैठकर मछलियों का तमाशा देख रहे हैं। देखिए मछली आपस में लड़ रही है। और आज बिट्टू और सिट्टू के घर के सामने एक ट्रैक्टर ट्राली के अंदर सुपरमैन भैया लॉलीपॉप बेच रहे हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। यहाँ तो बहुत सारे लॉलीपॉप हैं। अरे सुपरमैन भैया, क्या तुम बिट्टू सिट्टू को लॉलीपॉप दे दोगे? आइए बिट्टू सिट्टू से पूछते हैं। बिट्टू बेटा, क्या तुम्हें लॉलीपॉप खाने हैं? आइए बिट्टू बेटा से पूछते हैं। हाँ, मुझे लॉलीपॉप खाने हैं। आइए सिट्टू बेटा से पूछते हैं। क्या सिट्टू बेटा तुम लॉलीपॉप खाओगे? हाँ, मुझे लॉलीपॉप खाने हैं। लॉलीपॉप बहुत अच्छे लगते हैं। मेरी छोटी सारी सिस्टर को भी देना, जो भाई की गोदी में बैठी हुई है। यहाँ पर इनकी सिस्टर बिट्टू की गोदी में बैठी हुई है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। आज तो ये मछलियों का तमाशा देख रही है। आज तो इनके सामने बहुत सारी मछली आई हुई है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। ये नीली वाली मच्छी और ये हरी वाली मच्छी आपस में मिलकर तमाशा दिखा रही है। यहाँ पर ये बिट्टू बेटा अपनी छोटी सी बहन को मछलियों का तमाशा दिखा रहा है। देखिए यहाँ पर दो मछली आई हुई है। और ये सिट्टू बेटा अपनी बहन की दूध की बोतल को आराम से अपने पास रखा हुआ है। जब ये रोने लगेगी तो सिट्टू बेटा अपनी बहन को दूध पिला देगा। अरे वाह, बहुत बढ़िया। आज ये कौन खड़ा हुआ है? अरे वाह, बहुत बढ़िया। यहाँ तो बिट्टू और सिट्टू की मम्मी जी खड़ी हुई हैं। आज इनके पास में क्या है? अरे वाह, ये तो कलम है, ये तो पेंसिल है। आज ये बिट्टू और सिट्टू की मम्मी अपने दोनों बच्चों के लिए पेंसिल लेकर आई हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। ये बिट्टू सिट्टू की मम्मी अपने बच्चों को पेंसिल देंगी, जिससे ये स्कूल में जाकर पेंसिल से लिख सकें। अरे वाह, बहुत बढ़िया। यहाँ पर ये सुपरमैन भैया लॉलीपॉप बेच रहे हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। यहाँ पर बिट्टू को बोलते हैं, बिट्टू तुम लॉलीपॉप खाओगे? हाँ, मैं लॉलीपॉप खाऊंगा। मेरी छोटी सी बहन को भी लॉलीपॉप देना सुपरमैन भैया। सिट्टू से पूछते हैं, क्या सिट्टू तुम लॉलीपॉप खाओगे? हाँ, मैं भी लॉलीपॉप खाऊंगा। मुझे और बिट्टू को लॉलीपॉप दे दो और मेरी छोटी सी बहन को भी दे दो। यहाँ पर सुपरमैन भैया से बोलते हैं, सुपरमैन भैया तुम उधर बिट्टू और सिट्टू और उनकी छोटी सी बहन को लॉलीपॉप दे दो। तुम्हारी गाड़ी के अंदर कितने लॉलीपॉप हैं? अरे वाह, यहाँ तो 4 लॉलीपॉप हैं और वहाँ पर तो 3 लोग हैं सिर्फ। आइए एक एक लॉलीपॉप उठाते हैं और बिट्टू को दे देते हैं। लो बिट्टू बेटा, ये तुम्हारा लॉलीपॉप है, तुम अपने पास में रखो। और यहाँ से एक लॉलीपॉप और उठाते हैं और यहाँ पर इसकी छोटी सी बहन को दे देते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। यहाँ से एक लॉलीपॉप और उठाते हैं और यहाँ पर बिट्टू को दे देते हैं। लो बिट्टू बेटा, तुम आराम से यहाँ पर लॉलीपॉप खाओ। ये बड़ा वाला गुड्डा आज आराम से बैठकर लॉलीपॉप खाएगा। इसके पास तो लॉलीपॉप आ गया और ये अपनी छोटी सी बहन को भी लॉलीपॉप खिलाएगा, जो हमने उसके हाथ में रख दिया है। कितनी प्यारी लग रही है। और यहाँ पर ये छोटा वाला गुड्डा भी आराम से बैठकर लॉलीपॉप खाएगा। इसके पास में तो दूध की बोतल रखी हुई है, जो इस छोटी सी बेबी गर्ल की है। आज ये दोनों बैठकर आराम से मछलियों का तमाशा देख रहे हैं। आइए कहानी में आगे देखते हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया। ये रानी बेटा और ये राधा बेटा आराम से बैठकर यहाँ पर ABCD पढ़ रहे हैं। और यहाँ पर तो ताजी ताजी पकवान बन रहा है और यहाँ पर प्लेट भी रखी हुई है। जब आराम से ताजी ताजी पकवान बन जाएगा तो यहाँ पर बिट्टू और सिट्टू की मम्मी जी आराम से इन दोनों को खाना खिला देंगी। यहाँ पर ये राधा और रानी आराम से बैठकर पढ़ाई कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये तो ABCD सीख रहे हैं और यहाँ पर तो ढोलक बजाने वाला डोरेमोन आया हुआ है, कितना प्यारा लग रहा है। यहाँ पर ये राधा बेटा तुम आराम से बैठकर यहाँ पर ABCD सीखो और तुम रानी बेटा तुम भी आराम से यहाँ पर ABCD सीखो। तुम्हारे पास में तो ताजी ताजी पकवान बन रहा है, जो बिट्टू और सिट्टू की मम्मी जी बना रही हैं। जब ये ताजी ताजी पकवान बन जाए तो तुम भी इसके अंदर से खा लेना और ये ढोलक बजाने वाले डोरेमोन भैया को भी दे देना। और यहाँ पर पिंकी और गुड़िया रानी आराम से अपने बच्चे के पास में खड़ी हुई हैं और यहाँ पर तो इनका बच्चा एक मॉन्स्टर कार के अंदर बैठा हुआ है। अरे वाह, ये तो अपने बच्चे को बाजार से जो सामान लेकर आई है वो दिखा रही हैं। और ये बाजार से क्या लेकर आई हैं? अरे वाह, बहुत बढ़िया। ये तो एक तेल की शीशी है, जो ये अपने बच्चे
बच्चे के लिए लेकर आई हैं। और यहाँ पर क्या है, अरे वाह, ये तो एक वैसलीन का डिब्बा है जो अपने बच्चों को ठंड में लगाने के लिए लेकर आई हैं। और ये क्या है, अरे वाह, ये तो पाउडर है, ये तो दानों पे पाउडर लगाने के लिए लेकर आई हैं। ये पिंकी बेटा और ये गुड़िया रानी अपने बच्चे को आराम से कार के अंदर झूला झुला रही हैं। और इनके पास में क्या आया हुआ है, अरे वाह, बहुत बढ़िया, यहाँ तो एक सुपरमैन भैया बहुत बढ़िया ट्रेन चला रहे हैं। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। अरे वाह, बहुत बढ़िया सुपरमैन भैया, जब तुम बिट्टू और सिट्टू के पास जाना तो इस ट्रेन में उनको घुमा देना। और यहाँ पर क्या है, अरे वाह, बहुत बढ़िया, यहाँ तो एक सुपरमैन खड़ा हुआ है जिसके हाथ में तो एक हथौड़ा है। और ये तो कैशियर है, ये तो बैंक का कैशियर है, ये तो एटीएम में पैसे डालने जा रहा है। अरे वाह, बहुत बढ़िया, ये तो एक बहुत बड़े ट्रक के ऊपर पैसे लेकर जा रहा है और इसके हाथ में एक हथौड़ा भी है। अगर कोई इस पैसों को लूटता तो ये हथौड़े से मारकर उसकी जान ले लेगा। अरे वाह, बहुत बढ़िया, यहाँ पर एक सुपरमैन भैया ट्रेन चला रहे हैं और यहाँ पर एक सुपरमैन भैया बैंक में पैसे डालने जा रहे हैं। अरे वाह, बहुत बढ़िया, यहाँ पिंकी बेटा और यहाँ पर गुड़िया रानी अपने बच्चे को कार के अंदर बैठा ली हुई है और बाजार से जो सामान लेकर आई है वो अपने बच्चे को दिखा रही है, क्योंकि ये सामान ये दोनों गर्ल अपने बच्चे के लिए लेकर आई है। अरे वाह, बहुत बढ़िया, यहाँ पर राधा और रानी आराम से बैठकर ABCD पढ़ रहे हैं और यहाँ पर डोरेमोन भी ABCD पढ़ रहा है। अरे वाह, बहुत बढ़िया, ये डोरेमोन तो ढोलक बजाने वाला डोरेमोन है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तो आराम से ताजी ताजी पकवान बन रहा है जो बिट्टू सिट्टू की मम्मी जी बना रही है। और यहाँ पर ये बड़ा वाला गुड्डा और ये छोटा वाला गुड्डा, आज इनके घर के अंदर तो एक ट्रेन खड़ी हुई है और इनके घर के ऊपर क्या हो रहा है, अरे वाह, बहुत बढ़िया, ये पिंकू बेटा और ये चिंकू बेटा, आज तो इनके पास में तो 2 टॉफियां रखी हुई है और इनके पास में तो एक तलवार लिए हुआ सुपरमैन भैया भी खड़े हुए हैं। लेकिन इनको एक प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है, इनके पास तो एक मकड़ी आई हुई है। देखिए कितनी डेंजर मकड़ी लग रही है, ये तो बहुत डेंजर मकड़ी है, ये तो इस चॉकलेट को खा जाएगी। ये पिंकू बेटा की चॉकलेट है और ये चिंकू बेटा की चॉकलेट है। आज तो ये मकड़ी इनके घर पे ही आ गई और इन चॉकलेट को खाने आ रही है। इन सुपरमैन भैया से बोलते हैं इस मकड़ी को यहाँ से भगा दो, सुपरमैन भैया तुम इस मकड़ी को यहाँ से भगा दो, चलो उठो, आराम से उठो, यहाँ पर इस मकड़ी के तुम 2-3 लात मार दो जिससे ये मकड़ी मर जाए और यहाँ से डर के भाग जाए। ये सुपरमैन भैया ने इसके 2-3 लात मार दी। आइए सुपरमैन को यहीं पर खड़ा कर देते हैं, अब ये मकड़ी डर के मारे यहाँ से भाग जाएगी। चलो चलो मकड़ी बेटा, तुम आराम से यहाँ से चलो और आराम से यहाँ पर बैठ जाओ, तुम्हारा वहाँ पर कोई काम नहीं है। यहाँ पर ये चिंकू बेटा और पिंकू बेटा आराम से बैठकर तो टॉफी खा रहे हैं। देखिए कितनी प्यारे लग रही है और आज इनका घर तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इनके पास तो एक सुपरमैन भैया खड़े हुए हैं जो इनकी रक्षा कर रहे हैं। आज ये पिंकू बेटा तो आराम से बैठकर कैंडी खाएगा और ये चिंकू बेटा भी आराम से बैठकर कैंडी खाएगा। और आज बिट्टू सिट्टू की मम्मी जी के हाथ में तो 2 पेंसिल आई हुई हैं जो अपने बच्चों को देने के लिए लेकर आई हैं। आज जब बिट्टू बेटा की मम्मी बोलती है, बिट्टू बेटा क्या तुम्हें पेंसिल चाहिए, तुम स्कूल जाते हो, तुम्हारे पास पेंसिल खत्म हो गई है, आज मैं बाजार से पेंसिल लेकर आई हूँ। यहाँ पर बिट्टू कहता है, हाँ मम्मी मुझे पेंसिल चाहिए, मेरी पेंसिल खत्म हो गई है, नहीं तो बच्चे स्कूल में चुरा लेते हैं, तुम नई पेंसिल लेकर आई हो, मैं न्यू पेंसिल से कॉपी पे होमवर्क लिखूंगा जो मैडम जी मुझे देती हैं। यहाँ पे सिट्टू बेटा से पूछते हैं, सिट्टू बेटा तुम्हारी मम्मी जी आराम से तुम्हारे लिए पेंसिल लेकर आई हैं। हाँ बहुत अच्छा, मुझे पेंसिल बहुत अच्छी लगती है, मुझे पेंसिल से काम करना बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर ये बड़ा वाला गुड्डा और छोटा वाला गुड्डा अपनी मम्मी जी से बोलते हैं, मुझे पेंसिल दे दो। आइए इनकी मम्मी जी के पास से पेंसिल उठाते हैं, सबसे पहले बिट्टू बेटा को दे देते हैं, लो बिट्टू बेटा तुम आराम से अपनी पेंसिल से पढ़ाई करना। अरे वाह बहुत बढ़िया। यहाँ से दूसरी पेंसिल उठाते हैं और सिट्टू बेटा को दे देते हैं, लो सिट्टू बेटा तुम आराम से अपनी पेंसिल से पढ़ाई करना। आज बिट्टू बेटा के पास में तो एक पेंसिल आई हुई है और उनके पास में तो उनकी छोटी सी बहन बैठी हुई है, देखिए कितनी प्यारी लग रही है। और यहाँ पर ये सुपरमैन भैया ने इन तीनों बच्चों को तो लॉलीपॉप दे दिया, देखिए इनके पास में लॉलीपॉप रखा हुआ है। सबसे पहले हमने बिट्टू बेटा को लॉलीपॉप दिया, इसका लॉलीपॉप तो यहाँ पर रखा हुआ है, फिर उसके बाद हमने इनकी छोटी सी सिस्टर को लॉलीपॉप दिया। यहाँ पर ये सिट्टू बेटा भी आराम से बैठकर लॉलीपॉप खा रहा है और इनका तो यहाँ पर ताजी ताजी पकवान बन रहा है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। आज तो ये दोनों गुड्डे आराम से बैठकर इस पेंसिल से पढ़ाई करेंगे और आराम से लॉलीपॉप खाएंगे। आज इनके घर में तो एक बहुत बढ़िया ट्रेन आई हुई है, लेकिन उससे पहले तो ये मछलियों का बैठकर यहाँ पर तमाशा देख रहे हैं। और आज इनके पास में तो बहुत सारी कार आई हुई हैं, देखिए कितनी प्यारी लग रही है। ये कौन सी कार है, अरे वाह ये तो कार नहीं, ये तो एक मोटरसाइकिल है हरे कलर की। और ये कौन सी कार है, ये तो ओल्ड मॉडल कार है जो बिट्टू और सिट्टू की कार है। दोनों गुड्डे यहाँ पर बैठकर अपनी कारों को देख रहे हैं और अपनी छोटी सी बेबी को आराम से बैठकर यहाँ पर मछलियों का तमाशा दिखा रहे हैं। यहाँ पर ये ट्रैक्टर ट्राली वाले सुपरमैन भैया, उनकी ट्रैक्टर ट्राली के अंदर एक लॉलीपॉप बचा है, आइए लॉलीपॉप उठा के हम किसी और को दे देते हैं। आइए कहानी में आगे देखते हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया, यहाँ तो बहुत सारे तोते और एक सांड है,
देखिए कितना डेंजर सांड लग रहा है जो इन तोतों की रखवाली कर रहा है। और यहाँ पर कौन बैठे हैं? अरे वाह बहुत बढ़िया, यहाँ पर तो चिंटू बेटा बैठे हैं और यहाँ पर चिंकी बेटा बैठे हुए हैं। अरे वाह बहुत बढ़िया, यहाँ पर चिंकू बेटा के पास में तो एक कार आई हुई है, देखिए कितनी प्यारी लग रही है। यहाँ पर चिंटू बेटा बैठकर आराम से केला खा रहा है जो इसकी प्लेट के अंदर रखा हुआ है। और यहाँ पर इनकी चिंकी आराम से बैठकर ताजी ताजी तरबूज खा रही है। और यहाँ पर इनके पास तो चीज से भरा हुआ एक ट्रक खड़ा हुआ है जिसके अंदर तो एक सुपरमैन बैठा हुआ है। अरे वाह बहुत बढ़िया, यहाँ तो बहुत सारी चीज रखी हुई है। और यहाँ पर क्या हो रहा है? अरे वाह बहुत बढ़िया, यहाँ तो एक जेसीबी के ऊपर एक छोटा सा बेबी बॉय बैठा हुआ है जो इस समय जेसीबी को चला रहा है। यहाँ पर तुम छोटे वाले गुड्डे आराम से यहाँ पर जेसीबी को चलाना और यहाँ पर चिंटू बेटा तुम आराम से बैठकर अपनी कार से खेलना और यहाँ पर बैठकर केला खाना। और यहाँ पर चिंकी बेटा तो बैठकर आराम से तरबूज खा रही है। और यहाँ पर ये बिट्टू और सिट्टू आराम से बैठकर अपनी छोटी सी बहन को मछलियों का तमाशा दिखा रहे हैं और आराम से बैठकर लॉलीपॉप भी खा रहे हैं। आज इनकी मम्मी इन दोनों बच्चों के लिए तो पेंसिल लेकर आई है जो हमने इन दोनों को दे दी। और यहाँ पर पिंकू बेटा और चिंकू बेटा आराम से बैठकर कैंडी खा रहे हैं और उनके पास में तो एक सुपरमैन भी खड़ा हुआ है। अरे वाह बहुत बढ़िया, आज यहाँ पर राधा और रानी आराम से बैठकर ABCD पढ़ रही है और इनके पास में तो एक डोरेमोन आया हुआ है जो ढोलक बजाने वाला डोरेमोन है। आज यहाँ पर पिंकी रानी और गुड़िया रानी अपने बच्चे को कार के अंदर बैठा ली हुई है और उनके पास में तो बहुत सारा सामान आया हुआ है जहाँ से ये पिंकी रानी और गुड़िया रानी अपने बच्चे के लिए बाजार से सामान लेकर आई थी। ये क्या है? अरे वाह, ये तो एक तेल की बोतल है और ये तो एक वैसलीन का डिब्बा है और ये तो एक पाउडर है। अरे वाह बहुत बढ़िया, तुम अपने बच्चों को आराम से यहाँ पर दिखा दो। और यहाँ पर क्या हो रहा है? अरे वाह, यहाँ तो एक सुपरमैन भैया ट्रेन लेकर जा रहे हैं। और इधर क्या हो रहा है? अरे वाह बहुत बढ़िया, यहाँ तो एक सुपरमैन भैया अपने पैसे को बैंक में जमा करने जा रहे हैं। एक एक करके हमने बिट्टू और सिट्टू की मदद कर दी। अरे वाह बहुत बढ़िया।